बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम मेरे प्यारे दोस्तों, मैं हूं आपका भाई आयाज शेख और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल यूनिक गोट्स फार्मिंग। आज की वीडियो जो है वो मैं आपको बताऊंगा कि बकरी जो है गब्बन बकरी के आखिरी दिनों में ऐसी क्या केयर करनी है जिससे बकरी की जो सेहत है वो भी अच्छी रहे, बच्चों की सेहत भी अच्छी हो और जब वो दूध दे तो उनका दूध भी अच्छा हो। तो आज मैं ये इनको जो चारा वगैरह डाल रहा था, गंदम या खल जो भी होती है, वो मैं इनको जब खिलाने लगा तो मैंने सोचा यार आप भाइयों को भी बता दूं। तो उम्मीद करता हूँ आप लोग ठीक होंगे। प्लीज़ फर्स्ट ऑफ ऑल आपने अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें, शेयर कर। थैंक यू सो मच। तो आए मैं आपको दिखाता हूँ कि बकरी जो है गब्बन, मेरे पास इस टाइम 3 से 4 बकरी हैं जो गब्बन है। तो मैंने सोचा कि जब मैं उनको जो खुराक खिला रहा हूँ वो आपके साथ भी शेयर कर दूँ ताकि आप भाइयों का भी कुछ ना कुछ फ़ायदा हो जाए। माशाल्लाह से मेरे पास बकरियाँ जो है काफ़ी इस टाइम जो है गब्बन है। 6 में से 5 मेरे पास गब्बन बकरियाँ है, एक ने अभी बच्चे दिए हैं। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ कि मैं इनको क्या खिलाऊँ। फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम जो है इनको गंदम है वो डालेंगे। फर्स्ट ऑफ ऑल तो आप ये देख सकते हैं गंदम और चोकर है। इसका एक फ़ायदा है कि चोकर जो जानवर को सेहतमंद बनाती है और गंदम में भी ताकत है। ठीक है, गंदम जो है जानवर के दूध के लिए भी बहुत अच्छा होता है और जो है जानवर को ताकत भी देता है। ठीक है, आप तो ये खुरली में आप देखते हैं ये जो है पानी है। ठीक है, पानी के अंदर हमने ये गंदम और चोकर मिक्स कर देंगे। एक तो इसका फ़ायदा ये होगा कि जो जानवर हैं वो पानी भी पी लेंगे, पानी भी बहुत ज़्यादा पी लेंगे और गंदम चोकर भी खा लेंगे। ठीक है, तो पानी जो होता है वो जानवर के लिए बहुत ज़रूरी है। ठीक है, जानवर जब पानी ज़्यादा पिएगा तो फिर उसके दूध की जो पैदावार है वो भी ज़्यादा होगी। जब दूध की कमी तब होती है जब जानवर को पानी पूरा नहीं मिल रहा होता। ठीक है, तो मैं आपको दिखाता हूँ, ये हमने बिल्कुल ऐसे थोड़ा सा मिक्स कर देना इसके अंदर। ठीक है, तो कोई इतना खास मुश्किल काम नहीं है, ये आप जिस चीज़ में भी लें उसको आप डाल दें। सही है। माशाल्लाह से आप ये देख सकते हैं बकरियां जो पानी भी पी रही हैं और चोकर भी खा रही हैं। ठीक है, इससे इनका ये होगा कि इनकी जो खुराक में बात है तो वो तो बेहतर होगी ही होगी। तो इसके साथ बकरा तंग कर रहा है यार, इसके साथ जो है इनकी दूध की कमी भी जो है वो पूरी हो जाएगी और इनके जो बच्चे हैं वो भी सेहतमंद होंगे। ठीक है, ये ऊपर कुछ तो जब ये पानी पिएंगी तो एक तो इनकी पानी की जो मकदार है वो जिसम में पूरी रहेगी। ठीक है, उसकी कमी नहीं होगी। उसके अलावा जो है इसके साथ जानवर जो है ये अभी जानवर में जो है पानी की कमी नहीं होगी तो उसका दूध भी अच्छा होगा। जब वो बच्चे देंगे तो माशाल्लाह बच्चे भी सेहतमंद होंगे। इसके साथ हमने मिक्स करना है इसके अंदर जो है खल बनोला। तो ये है खल बनोला, इसके अंदर मैंने जो है घी मिक्स किया है क्योंकि जानवर को जो है अभी आखिरी दिन चल रहे हैं जानवर के, तो उसको घी की सेवा उसके जिस्म के अंदर जो चिकनाहट पैदा हो जाती है उसको जब बच्चे देने के बाद तो परेशानी का सामना नहीं होता। तो ये मिक्स करते हैं इसके अंदर। तो ये भी हम डाल देना इसके अंदर। ठीक है, अब ये जानवर जो है बिल्कुल ही अच्छे, तो ये मैंने इसके अंदर ये देखते हैं आपने खल डाल दिया, ये मिक्स कर दिया है। ये अब जानवर जो है खाते भी रहेंगे, इससे एक तो इनका पानी की जो मुदाफ़ियत है वो पूरी हो जाएगी। ठीक है, ये जानवर जो है अब इनकी जो है सेहत भी अच्छी रहेगी। ठीक है, ये सिंपल सा फार्मूला है, आपने अपनी गब्बन बकरियां जो है आपके पास उनको देते रहना है ताकि उनकी सेहत भी अच्छी हो, उनके बच्चों की सेहत भी अच्छी हो। उम्मीद करता हूँ आप लोगों को मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें। थैंक यू सो मच। दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।